या बाकीचे प्रायोजक आहेत कोंका प्लास्टिक इंडस्ट्रीज शेती उपयोगी साहित्य शेती संबंधी साहित्य आणि इतर साहित्य होलसेल दरात मिळण्याचे जुनो तालुक्यातील एकमेव ठिकाण पंतप्रधान नरेंद्र मोदी यांच्या द्वारा कन्याकुमारी येथून शून्य त्रेसष्ठ सदतीस ही गाडी कन्याकुमारीहून बनारसला जोडणारी ट्रेन आज गोंदिया रेल्वे स्टेशनवर हिरवी झेंडी दाखवण्यात आली ही रेल्वे गाडी आता गोंदियावरून बनारस ते कन्याकुमारीला जाणार असल्यामुळे गोंदिया जिल्ह्यातील प्रवाशांमध्ये मोठ्या उत्साहाचं वातावरण दिसून आलंय गोंदिया शहराला प्रथमच कन्याकुमारी आणि बनारसला जोडण्यासाठी एक महत्त्वाचा टप्पा म्हणून ही ट्रेन फायद्याची ठरणार आहे या ट्रेनचा थांबा गोंदिया रेल्वे स्टेशनला मिळाला असल्यानं देशाच्या एका टोकापासून दुसऱ्या टोकापर्यंत जाण्यासाठी महत्त्वाचं ठरलं आहे तर या ट्रेनद्वारे प्रवाशांमध्ये फार मोठ्या प्रमाणात उत्साहाचं वातावरण दिसून आलंय आजही ही ट्रेन गोंदिया रेल्वे स्थानकावर पोहोचली त्यावेळी नागरिकांनी मोठ्या हर्षोल्लासामध्ये या ट्रेनचं स्वागत करून गोंदिया जिल्ह्यासाठी ही ट्रेन एक महत्त्वाचा टप्पा ठरणार असल्यामुळं नागरिकांनी देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदी आणि रेल्वे मंत्री अश्विन वैष्णव यांचा अभिनंदन केलंय आज हमारे लिए बहुत ही सौभाग्य का दिन आहे की गोंदिया जैसे छोटे स्टेशन से कन्याकुमारी से, कन्या से लेके प्रयागराज तक के जाने के लिए जो ट्रेन उपलब्ध मोदी जी ने कराई है उसके लिए मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ मुझे विशेष सहूलियत है मुझे बहुत ही खुशी हो रही है कि मेरी ससुराल जबलपुर की है उसके लिए मुझे यहाँ से डायरेक्ट ट्रेन मिल रही है ये मेरे लिए बहुत ही सौभाग्य की बात है मैं डायरेक्ट बैठ के यहाँ पे एक बजे जबलपुर पहुँच जाऊँगा काफ़ी समय से लंबे समय से इंतजार था कि जबलपुर के लिए कोई डायरेक्ट ट्रेन हो आज यह सपना साकार हुआ है कि एक्सप्रेस ट्रेन जबलपुर के लिए मिली है समय भी बहुत अच्छा है कि सुबह साढ़ आठ बजे बैठ के जबलपुर एक बजे पहुँच रहे समय से घर पहुँच जाएंगे इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद वाराणसी जाने की हमारी इच्छा है जैसी मतलब वाराणसी से हमारे भगवान जी का आदेश होगा हम तुरंत वाराणसी जाने की इच्छा रखते हैं बहुत अच्छी बात है बहुत अच्छा प्रयास है रेलवे का कि कन्याकुमारी से डायरेक्ट बनारस तक का मतलब नया गाड़ी चालू हुआ है इसमें यात्रियों को बहुत सुविधाएं मिलेंगी बनारस भी डायरेक्ट जाना है तो उसके लिए भी और इधर कन्याकुमारी जाना है उसके लिए भी कि कन्याकुमारी तक पहले गोंदिया से पहली गाड़ी है जो कन्याकुमारी तक जा रही है और बनारस तक के लिए भी ये पहली गाड़ी है यात्रियों का बहुत अच्छा रिस्पांस है यहाँ की यात्री बहुत खुश हैं कि ये गाड़ी चालू होने से कि डायरेक्ट गाड़ी मिल रही है उनको गोंदिया के यात्रियों को बहुत सुविधाएं मिल रही हैं इससे है ना गोंदिया के यात्रियों को मतलब इससे अच्छी सुविधा और कुछ नहीं हो सकती थी कि डायरेक्ट कन्याकुमारी जा सके चेन्नई जा सके पैरमपुर भी रख जाता है ये कन्याकुमारी जाता है मदुरई जाता है तो ये काशी से सीधा बनारस तक का लोगों को जोड़ने के लिए बहुत अच्छा मतलब मुहिम है जो गाड़ी स्टार्ट हुआ है भारत के एक छोटे से दूसरी जगह पर जुड़ने वाली ट्रेन है और हमें बहुत खुशी हो रही है कि वाराणसी जैसे जितना डेवलप हो रहा है उस डेवलप सिटी को हमें देखने के लिए गोंदिया से डायरेक्ट ट्रेन प्राप्त हुई है हम मोदी जी को शुक्र पर जा रहे हैं हम जो विकास की अपेक्षा थी उनसे वो हम अभी दिखना चालू हो गया बहुत है बहुत बढ़िया हम सुनते हम टी में देखते रहते हैं कि प्रायगढ़ में इतना डेवलपमेंट हो रहा है इतना कॉरिडोर बन रहा है खूब उन्नति हो रही है मोदी जी का संसद क्षेत्र भी है हमें इच्छा थी जाने की अब मोदी जी ने ट्रेन भी उपलब्ध करा दी गुंदा डायरेक्ट ट्रेन ये हमारे बहुत बहुत सौभाग्य बात है तो मोदी जी इस प्रकार से जो सा, सा, जो, भारत में जो प्रसिद्ध स्थान है वहाँ की डायरेक्ट ट्रेन गुंदा से प्राप्त हो हमें हम इसके लिए उनसे अपेक्षा करेंगे अभी कुछ दिन फ्लाइट भी चालू हुई गोंदिया से तो ये विकास दिख रहा है हमें सही में विकास दिख रहा है इसमें मैं मेरी मम्मी बेटी साथ में पापा के साथ जा रहा हूँ जी न्यूज रिपोर्टर चेतन समृत आज चौबीस गोंदिया नवनवीन आणि ताज्या घडामोडींसाठी आज चोवीस तास सबस्क्राईब करा त्याचबरोबर बेल आयकॉन वर क्लिक करा आणि मिळवा आमच्या बातम्यांच्या नोटिफिकेशन तसेच आज चोवीस तासची प्रत्येक बातमी आपल्याला कशी वाटली हे कळवा कर लाईक करून कमेंट करून आणि आमच्या बातम्या शेअर सुद्धा करा